हेलो गाइस, कैसे सब लोग? वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम लोग खेलने वाले हैं एक चीज़ नया वीडियो बनाएंगे। तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और कंप्लीट कर दीजिए, कल मैं अपनी दूसरी वीडियो दूंगा। तो बोलना बाकी है, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए तो अभी स्टार्ट कर दिए। देखिए ओ भाई, तो एडम के साथ हम लोग आज खेलने जा रहे हैं। देखते हैं जीतते हैं कि क्या। लेकिन सामने वाला टीम में वो बहुत अच्छा प्लेयर पड़ा है, ये ट्राई करते हैं। तो गाइस सामने मैन है। पहला राउंड आ गया मेरे नाम पर। तो दूसरा राउंड चलिए, हमें 5 राउंड जीतना है। अरे गाइस घर मिला मगर कार बहुत छोटा चलिए, पहला दूसरा राउंड तो मैं हार गया। ओके ओके, ये सबको मानना पड़ेगा। चलो सब कुछ खत्म करना है और नहीं बचेगा, सिर्फ एडम चच्चा जीतेगा। गाइस जिसको ये एडम अच्छा लगता है वो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। पेड़ पे तो हम खोजे जा रहे हैं, लेकिन है कि यार दूसरा राउंड भी मैं मार दिया। तो गाइस देखते हैं हम जीत सकते हैं कि नहीं, कोशिश करते हैं जीतने का। जाओ वाह, गाइस मुझे मार लगता है। 3 राउंड 3-1, हम नहीं जीत सकते। चलिए कोशिश करते हैं MP40 में वॉक करके। ओके ओके, जय बजरंगबली, बस जिता देंगे ये मैच।
क्लीन का है। ओके तो गाइस थोड़ा भी कष्ट कर इतना तो 3 राउंड और 2-3 है। बजरंग बली अगली बार होगा तो जीत जाएंगे और गणेश जी का होगा तो और भी। गाइस कैसे मारे वो तो बहुत स्पीड से भाग रहा है। गाइस 3-3 हो गया है। अगला राउंड और 2 राउंड जीतना है गाइस मुझे, तब हम लोग जीत जाएंगे। कोशिश करेंगे जीतने का ही। तो गाइस जो लग रहा है एनिमी आ रहा है, आ रहा है। तो गाइस 4-3 हो गया है। अब ये राउंड जीतना है बस। गाइस प्लीज, मुझे तो बहुत डर लग रहा है ये राउंड जीत पाएंगे कि नहीं। तो गाइस मैं जीत गया है, बुया हो गया है। तो टाटा बाय बाय, प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइस।